मेरा नाम धर्मेंद्र पटेल है। मुझे 1 साल से खांसी का प्रॉब्लम था, तो बार बार खांसी होती थी। डॉक्टर को दिखाने के टाइम मुझे इन्फेक्शन बोल के 2-3 बार एडमिट भी होना पड़ा और 17,000 से 20,000 जैसा खर्चा भी हुआ। फिर किसी ने मुझे ये लक्ष्मी नारायण चैरिटेबल ट्रस्ट का नाम दिया और डॉक्टर योगेश वाणी को दिखाने के लिए बताया। तो उनको 2 बार मैंने दिखाया और आयुर्वेदिक इलाज बताया उन्होंने। उससे मेरा खांसी एकदम अभी ठीक हो गया है। तो मुझे लगता है कि एलोपैथिक से अच्छा ये आयुर्वेदिक है और सबको ये आयुर्वेदिक योगेश वाणी डॉक्टर साहब को दिखाना चाहिए और इससे मेरा खांसी एकदम ठीक हो गया है।